साथियों, चैनल की तरफ से जो भी जानकारी आपको दी जाती है, हर बार कोशिश यही रहती है कि वो तथ्यात्मक रहे और जानकारी जो आपको दी जाए उससे आप भ्रमित ना हो। आप इलाहाबाद हाईकोर्ट भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हों या अन्य किसी परीक्षा से जुड़ी हों, तो हर बार की तरह एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल विज्ञान क्लासेस पर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे थोड़ा हौसला मुझे भी मिलता है कि आगे वीडियोज़ में बनाता रहूँ। और दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं वीडियोस को, कोई भी पाबंदी नहीं है। दोस्तों, आज फिर मैं बात करने वाला हूँ इलाहाबाद हाईकोर्ट भर्ती परीक्षा में स्टेनोग्राफर ग्रेड 3 के बारे में। कुछ स्टूडेंट्स हैं, कुछ एप्लीकेंट्स ऐसे थे, उन्होंने कहा कि हमें स्टेनोग्राफर का जो स्किल टेस्ट होता है उसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, अगर आपको बता पाएँ तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो मैंने कोशिश की है और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो सही लगेगा, इन्फॉर्मेटिव लगेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फिर आगे बढ़ते हैं साथ ही साथ। दोस्तों, ये नोटिस यहाँ पर है, एडवर्टीजमेंट फॉर द पोस्ट ऑफ स्टेनोग्राफर ग्रेड 3 के लिए। आप इसमें देखिएगा, ये चैप्टर दिया हुआ है सिलेक्शन प्रोसीजर, चैप्टर 5 में दिया हुआ है। इसमें आप खुद ही देख लीजिएगा पेज नंबर 8 से 10 पर। तो अब नीचे बढ़े चलते हैं। देखिए, स्टेज फर्स्ट आपका हो चुका है, जो दिसंबर में परीक्षाएँ थी, आपका रिजल्ट भी आ चुका है और आप स्किल टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, मतलब जो भी आपका शॉर्ट हैंड होना है या टाइपिंग होनी है उसकी तैयारी आप कर रहे हैं। तो जो भी चीज़ें हैं आपके लिए बेहतर रहें, ये मेरा भी प्रयास है। यहाँ पर देखिए, ये चैप्टर 5 दिया हुआ है सिलेक्शन प्रोसीजर, ठीक है। इसमें सीधे सीधे मैंने पहले भी बताया है और आज फिर से आप देख लीजिएगा, कहीं भी कुछ लेने जाने की ज़रूरत नहीं है आपको, आप सीधे खुद ही नोटिस देख सकते हैं, सारी चीज़ें देख सकते हैं। चलिए फिर भी मैं समझाता हूँ कि यहाँ पे देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर है। मैंने इसके पहले भी स्टेज फर्स्ट की बात की, ये सारी चीज़ें आपने देखी। हिंदी इंग्लिश जनरल 100 मार्क का ये हो चुका है, तो बीत गई सो बात गई। आगे बढ़ते हैं स्टेज सेकंड के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पार्ट ए, जो स्टेज सेकंड का पार्ट ए है, हिंदी एंड इंग्लिश टाइप टेस्ट ऑन कंप्यूटर। दोनों में आप देख लीजिएगा 25 वर्ड पर मिनट फॉर हिंदी एंड 30 वर्ड्स पर मिनट फॉर इंग्लिश टाइप राइटिंग कंप्यूटर ऑन कंप्यूटर, ठीक है। तो ये 25 हिंदी के लिए हैं और 30 अंग्रेजी के लिए हैं। ये यहाँ पे आप देखिएगा 25 मार्क हिंदी के लिए भी हैं और इंग्लिश के लिए भी 25 मार्क्स हैं। तो टोटल आपके कितने हो जा रहे हैं? 50 नंबर की टाइपिंग है, ठीक, 50 नंबर की टाइपिंग। और एक चीज़ इसमें ध्यान देने वाली बात है कि आपको मिनिमम 10 नंबर आपको लाने हैं। किसके लिए लाने हैं? क्वालिफाइंग करने के लिए। क्वालिफाइंग आप तभी होंगे टाइपिंग में जब आपके कम से कम 10-10 नंबर दोनों में हों, इंग्लिश में अलग हों और हिंदी में अलग हों, तब आप क्वालिफाई हो पाएंगे और तभी आपके जो मार्क्स होंगे वो आपके पुराने मार्क्स में या स्टेज फर्स्ट के एग्ज़ाम मार्क्स में जुड़ेंगे, ठीक। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। तो ये पार्ट ए था, ये था पार्ट ए। अब हम बात करते हैं पार्ट बी की। तो यहाँ पे आप देखिएगा पार्ट बी, स्टेज सेकंड पार्ट बी, ये स्टेनोग्राफी टेस्ट है, स्किल टेस्ट है स्टेनोग्राफर्स के लिए। तो आप हिंदी में अगर हैं, हिंदी स्टेनोग्राफर्स हैं, हिंदी की आप तैयारी कर रहे थे, फॉर्म आपने भरा हुआ है, तो 80 वर्ड पर मिनट इन शॉर्ट हैंड इन हिंदी एंड 30 वर्ड पर मिनट इन टाइपिंग इन हिंदी एंड कंप्यूटर। तो आपको 80 वर्ड पर मिनट शॉर्ट हैंड करनी है हिंदी में और उसके बाद 30 वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको हिंदी की टाइपिंग भी वही, मतलब जो आपको मेट्रो शॉर्ट हैंड के लिए दिया जाएगा उसी को आपको टाइप करके भी दिखाना होगा, ठीक दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं इंग्लिश के लिए। तो इंग्लिश के लिए 100 वर्ड पर मिनट है, ठीक है, 100 WPM है ये। हिंदी में 80 है और अंग्रेजी में 20 बढ़ जाता है, 100 वर्ड पर मिनट है अंग्रेजी में शॉर्ट हैंड के लिए। और इसके अलावा इंग्लिश की टाइपिंग भी है, 40 वर्ड पर मिनट की इंग्लिश की टाइपिंग होगी, कीबोर्ड कंप्यूटर पर होगी। तो आप ये देखिएगा, जो आपको मैटर दिया जाएगा, ध्यान से सुनिएगा, जो मैटर आपको टाइपिंग के लिए मतलब शॉर्ट हैंड के लिए दिया जाएगा वही मैटर आपको फिर से टाइप करके दिखाना होगा, जिसके लिए 50 मार्क्स निर्धारित हैं। तो ये दो चीज़ें हैं जो स्टेनोग्राफर्स हैं, जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए स्टेज सेकंड 2 तरह का होना है। एक तो टाइपिंग होनी है, 50 नंबर की है, हिंदी और अंग्रेजी दोनों मिला करके, और दूसरा क्या है आपका स्टेनोग्राफी टेस्ट है, वो भी 50 नंबर का है। तो आपका टोटल अब देख लीजिएगा, टोटल आपका देखिए 100 नंबर का पहला पेपर था और फिर आप 50 रख लीजिएगा, 50 टाइपिंग के हैं और 50 स्टेनोग्राफी टेस्ट के हैं। तो आपकी जो टोटल मेरिट बनेगी वो 200 में बनेगी, ठीक है,
200 में बनेगी। किस में बनेगी? 200 में बनेगी। ठीक, तो ये बात ग्रुप सी से बिल्कुल अलग है, तो इस चीज़ को जान लीजिएगा। आप खुद ही नोटिस देख सकते हैं, तो आपको तभी यकीन होगा। तो जो चीज़ें हैं उम्मीद करता हूँ आपकी समझ में आ गया होगा। अब बात हम कर लेते हैं टाइपिंग डेट की, या जो आपका स्टेज सेकंड होना है, ग्रुप डी के लिए होना है या ग्रुप सी के लिए होना है, आपके लिए जो स्किल टेस्ट होना है वो कब होना है। ठीक, तो आप देखिए कि ये 26 तारीख आज हो गई है, 26 जनवरी हो गई। आज तो मुश्किल ही है कोई नोटिस आपको मिले, तो आप उम्मीद करिएगा 30 तक कोई ना कोई आपको पब्लिक नोटिस ज़रूर मिल जाएगा। और आपकी जो टाइपिंग है वो 7 फेब, ठीक है, 7 फेब के बाद ही होगी, 7 फेब के बाद। और आप 7 फेब से 15 फेब तक आप रख लीजिएगा, ये नोट करके रख लीजिएगा। ठीक है, जो मेरा अनुमान है, तथ्यों पर आधारित जो अनुमान है मेरा, वो 7 फरवरी से 15 फरवरी के बीच आपकी टाइपिंग या सेकंड स्टेज का एग्ज़ाम हो जाना है। तो आप बिल्कुल निश्चिंत होकर तैयारी करते रहिएगा। अगर आपको कोई डाउट्स तब भी रहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, कांटेक्ट कर सकते हैं मुझे। जो भी हो सकेगा मैं आपको गाइड करता रहूँ। तो जिंदा दिल बने रहिएगा, ज़बरदस्त तैयारी करते रहिएगा, एंजॉय कीजिएगा। उम्मीद है कि आपका अंतिम चयन भी होगा। तो दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ साझा भी कर लीजिएगा, जिससे मुझे कुछ अच्छा ही लगेगा। आपका तो कुछ जाना है नहीं इसमें, फ्री में ही है, सब्सक्रिप्शन भी फ्री में है, लाइक भी फ्री में करना है, शेयर भी फ्री में ही करना है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, राम राम।